आहेत त्या पद्धतीने निश्चितच काम केलं जाईल पक्षाच्या जा... <coughs> भूमिकेतून जे आदेश पक्ष मला देईल उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस सांगतील त्या पद्धतीने निश्चित आगामी काळामध्ये काम करण्याचा माझा मानस आहे कुठलीही मागणी मी त्यांच्याकडे मी केलेली नाही जे मला त्या ठिकाणी सांगितलं जाईल त्याप्रमाणे निश्चित मी काम करेल माझ्या आधीच्या पक्षातील माझ्या सहकार्याचे मी आभार मानते या निमित्ताने इतके वर्ष आम्ही एकत्र राहिलो ठीक आहे हा माझा व्यक्तिगत निर्णय होता मला कुणी जा म्हणून सांगितलं नाही आणि मी शेवटपर्यंत लोक म्हणतात कालपर्यंत तुम्ही पक्षाकडे तिथे बसला होता आणि अचानक तुम्ही स्विच ओव्हर झाला मी म्हणतो शेवटच्या क्षणापर्यंत मी जिथे आहे तिथं काम मी केलेलं आहे आणि आज जेव्हा गेलो तेव्हाच मी मग त्यानंतर माझी भूमिका मी या ठिकाणी स्पष्ट केलेली आहे त्यामुळे हो बस या निमित्ताने मला सांगायचं मी अधिक काही याच्यावर आज तरी भाष्य करणार नाही ना मी सुद्धा या पक्षात नवीनच आहेत त्यामुळे सगळ्याच गोष्टीवर आज काही बोलण्यापेक्षा निश्चित ये योग्य वेड़ी मैं आज भारतीय जनता पार्टी में यहाँ पर मैंने प्रवेश लिया है और मैं आभार मानना चाहूँगा देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का फिर देश के गृह जी गृह मंत्री अमित भाई शाह जी का राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा जी का देवेंद्र फडणवीस जी का बावन कुड़े जी का आशीष शिलाल जी का सभी नेता जो मेरे साथ में बैठे हुए मेरे अंदर से आए हुए हमारे सहयोगी अमर राजुलकर जो एम रह चुके हैं वो भी आए हुए हैं उनका भी प्रवेश आज हुआ है मैं आभार मानूँगा भारतीय जनता पक्ष के नेतृत्व की उन्होंने मुझे आज ये मौका भारतीय जनता पार्टी में आने में दिया और काम करने के यहाँ पर मुझे यहाँ पर संधि दी है एक मौका दिया है उसलिए मैं उनका दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ सार्वजनिक जीवन में काम करते हुए एक पॉजिटिव एटीट्यूड लेकर डेवलपमेंटल एटीट्यूड लेके आने वाले समय में काम करने की भूमिका मेरी है पहले भी रह चुकी है और आज भी मैं जो आया हूँ इस नए क्षेत्र में नई शुरुआत जब कर रहा हूँ तो मैं इसी डेवलपमेंट प्रधानमंत्री जी को जो सबका साथ सबका विकास ये भूमिका लेकर प्रधानमंत्री जो पूरे देश भर में जिन्होंने नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे एक अलग अपनी छवि बनाकर एक अच्छा काम करके दिखाया है निश्चित तौर पर इम्प्रेस हूँ निश्चित उसे इंप्लेस इसमें कोई अलग भूमिका नहीं है जो अच्छा होता है तो अच्छा ही बोलना चाहिए जो खराब है तो कभी शिकायत भी हमने की है मैं ना नहीं बोलूंगा आज जब हम देख रहे हैं कि देश के सामने कई चुनौतियाँ हैं तो चुनौतियों के साथ साथ डेवलपमेंट भी जिस रफ्तार से इस देश में हो रहा है तो हम सबके लिए बहुत ही प्रशंसनीय है और आने वाले समय में हम सब साथ ही मिलकर देश में एक पक्की मजबूर भाजपा की सरकार लाने का हमारा प्रयास निश्चित तौर पर रहेगा बस इससे ज़्यादा मैं आपका वक्त नहीं लूँगा और मैं आप सबका आभारी हूँ एक नई शुरुआत है कुछ गलतियाँ छोटी मोटी होती है तो शुरू शुरू में संभाल लीजिए देश विदेश प्रत्येक घड़मोड़ं से लाइव अपडेट मिलने आता साम टीवी चा सर्व सोशल मीडिया प्लैटॉर्मला लाइक फॉलो आ सब्स्क्राइब करा तस सर्व नोटिफिकेशन साथ बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका